मेरा मन करता है बारिश में कॉफ़ी पीने का स्टारबक्स और अच्छा सा कोई सैंडविच और कोई अच्छी-अच्छी बातें कर ले और साथ में म्यूज़िक। हाँ, मुझे बारिश बहुत पसंद है। अम, बारिश हो रही हो और बारिश की जो आवाज़ आती है वो और जो फ्रेग्रेंस आता है मिट्टी का, आई थिंक वो तो यूनिवर्सल फ़ेवरेट है सबका। तो वो मुझे बहुत पसंद है, साथ में कॉफ़ी, सैंडविच और अच्छा म्यूज़िक चल रहा हो और फ़ोन पे ही कोई बात कर ले लेकिन बात कर ले अच्छी वाली।